हेलो गाइस, देख सकते हैं मैं अभी छत पे आया हूँ और मैंने सनफ्लावर का सीड्स लगाया था। तो देखता हूँ क्या ग्रोथ हुआ है। और ये पौधा बढ़िया से ग्रोथ हो गया है, बट उतना भी ग्रोथ नहीं हो पाया क्योंकि ये पॉट में है इसलिए। और इस पे कली आ गया है, 2-4 दिन में ये फूल आ जाएगा।